नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे दुर्गा मेडिसिन यूट्यूब चैनल में आप लोग का। अब हम बात करने जा रहे हैं एरी कफ डी सिरप के बारे में, जो कि ये बहुत ही बेहतरीन कफ सिरप है। ये एरीज कंपनी का, सॉरी ब्लर हो जा रहा है, ये एरीज लिमिटेड कंपनी का बहुत ही बेहतरीन सिरप है, जिसमें डेक्स्ट्रोमेथर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड, लिवोसेट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड सिरप इसका कंपोजिशन है, जो कि बहुत ही बेहतरीन है। अच्छे साल्ट कंपोजिशन में है इसके। तो दोस्तों, अगर मेरे चैनल पे आप लोग नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटी दबा दीजिए और एक प्लीज़ लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों, एरी कफ डी सिरप के फायदे के बारे में बात करते हैं। तो यह किसी भी प्रकार की खांसी में काम करता है, या सूखी खांसी हो या गीली खांसी हो, उसमें काम करता है। यदि खांसते खांसते छाती में दर्द हो, छाती में कफ हो, कफ चिपक जाना छाती में, गले में खुजली होना, खांसते खांसते पूरी रात जग जाना, सर्दी जुखाम का होना, तो इन रोगों में आप परेशान हैं तो प्रिय दोस्तों, तो आज ही एरी कफ डी सिरप लाएं और तुरंत ही प्रयोग करें। यह सिरप बहुत ही फायदेमंद है, किसी भी मेडिकल पर उपलब्ध है। इसकी एमआरपी की बात करते हैं तो इसकी एमआरपी 95 रुपये है, जो कि काफ़ी सस्ता है। तो दोस्तों, ये एरी कफ डी सिरप जो हमारे हाथों में दिखाई दे रहा है, मैं अपने पूरे फैमिली पर प्रयोग करता हूँ। ये जो कि सिरप है, हमारे घर में सभी लोग प्रयोग करते हैं। बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है। तो दोस्तों, मैं इस एरी कफ डी सिरप के एरीज लिमिटेड कंपनी को धन्यवाद करता हूं कि आप इसी तरह अपना बढ़िया सिरप निकालिए जो कि बेहतरीन हो, काम करे। तो नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पे अगर आप लोग नए होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके घंटी दबा दीजिए। धन्यवाद।